हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल राजस्थानी जीवन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा। आज जो बीमारी फैली हुई है कोरोना वायरस, इसे हमें इम्यूनिटी बढ़ाने में ये ज़्यादा फ़ायदा करेगी। इसे घर में बड़े बुजुर्ग बच्चे सारे पी सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही सरल है। आइए बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बढ़ाने का आयुर्वेदिक काढ़ा। इसके लिए हमने 1 चम्मच काली मिर्ची ली है, 3 चम्मच साबुत धनिया लिया है, आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर लिया है, 7 से 8 लौंग लिए हैं, 6 चम्मच जीरा लिया है, 1 चम्मच सौंठ का पाउडर लिया है, 6 चम्मच हल्दी लिए और 6 चम्मच सौंफ ली है। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। ये हमारे घर में बनी चीज़ों से ही अच्छा सा काढ़ा बन जाए। गैस ऑन करेंगे। इसमें हम धनिया, जीरा, काली मिर्ची, जीरा और लौंग, इन्हें हल्का सा भून लेंगे। ये सामग्री हमारे किचन में आसानी से मिल सकती है। आज जो बीमारी चल रही है कोरोना, इसे लड़ने के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है। इसे आप पिएंगे तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। ये अच्छे से भून लिया है हमने। इसे हम ठंडा होने पर पीस लेंगे। हम गैस बंद कर देंगे। अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे पीसने के बाद इसमें हम हल्दी, सौंठ और दालचीनी भी ऐड कर देंगे। इसे हमने पीस लिया है। इसे हम हल्के से गुनगुने पानी में डालकर पी सकते हैं। इसे बच्चे, बुजुर्ग और छोटे सब पी सकते हैं और ये कोरोना से लड़ने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब हम गर्म पानी करेंगे। का गुनगुना पानी कर लिया है। इसे हम आधा चम्मच डाल देंगे इसमें और अच्छे से हिला देंगे और इसे सेवन करें। बनकर रेडी हो चुका है। इसे दिन में आप कभी भी 1 टाइम पी सकते हैं। अगर आपको मेरी बताई गई रेसिपी पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।